आज के वीडियो में देखेंगे हीटर को करंट कैसे आता है और उसको ठीक कैसे करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। टेक्नीशियन ज्ञानेश्वर। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं लेके आ गया हूँ एक शानदार वीडियो। ये देखिए, बाथरूम के अंदर हीटर है, एक गीजर है, इसको करंट आ रहा है। ये देखिए, स्विच ऑन होने के बाद अब नल को भी आ रहा है हल्का सा। तो यहाँ पे देखिए फुल टेस्टर चल रहा है। तो यहाँ पे करंट किस वजह से आ रहा है, किस नहीं, उसका समाधान कैसे निकाले और उसको कैसे ठीक करे, वो इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा। तो वीडियो में बने रहिए और वीडियो पूरा देख लीजिए। तो यहाँ पे भी नल को भी थोड़ा सा हल्का हल्का सा आ रहा है, सभी नल को, और किचन के अंदर भी है, इसके अंदर सब पानी के अंदर जहाँ जहाँ नल है वहाँ पे हर जगह पे थोड़ा सा हल्का हल्का सा महसूस हो रहा है, मगर यहाँ पे ज़्यादा चल रहा है। देखिए एक बार दिखाता हूँ। ये देखिए फुल सा टेस्टर चल रहा है, इसके बॉडी को भी लग रहा है। तो चलिए उसको कर देते हैं बंद यहाँ से और चलते ऊपर। वहाँ पे जो टंकी रखी हुई थी पानी की, उसका कॉक जो है बंद करना पड़ता है। तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। और यहाँ पे तीसरी मंजिल पे उनकी टंकी है जो पानी की, इसलिए थोड़ा देर लग रहा है। यहाँ पे मैंने वीडियो फास्ट कर दी है। तो चलिए हम आ चुके हैं ऊपर। तो अब देखते हैं, यहाँ पे तो 1 2 3 4 5 टंकियाँ है। और यहाँ पे कुछ समझ में नहीं आ रहा है कौन सा कॉक बंद कर रहा है, इसलिए मैं सभी कॉक बंद कर रहा हूँ। एक बंद कर दिया, ये देखिए दूसरा भी बंद कर दिया। और देखते हैं यहाँ पे है क्या। यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है। तो चलिए 2 हो गया। यहाँ पे है, ये रहा तीसरा कॉक, इसको भी बंद कर दिया मैंने। और देखते हैं यहाँ पे भी एक है, क्योंकि सभी पाइप आपस में कनेक्ट है तो ना जाने कौन सा पाइप है मालूम नहीं। तो ये देखिए चौथा भी कॉक मैंने यहाँ पे बंद कर दिया। और कोई टंकी है, और देखिए आने जाने में दिक्कत ना हो इसलिए मैंने सभी टंकी के कॉक बंद कर दिए। यहाँ पे मैंने पाँचों के पाँचों बंद कर दिए। तो चलिए नीचे चलते हैं और निकाल लेते जो अपना हीटर है और जो गीजर है उसको निकाल लेते हैं। तो यहाँ से पानी उसको बंद कर दिया। तो पहले हम यहाँ से इसका जो पावर सॉकेट में से जो पिन है, उसका कॉर्ड है, वो निकाल लेंगे यहाँ से। और देखिए यहाँ पे स्क्रू पाना की सहायता से हम उसको खोलेंगे। जैसे अब मैं यहाँ से खोलूँगा उसको तो नीचे लिखाऊंगा, इसमें से जो भी पानी है वो नीचे बहने देना चाहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने उसको निकाल लिया है और बाहर लेके आ चुका हूँ। अब देखिए यहाँ पे निशान कुछ बने वाले हैं, पहले से बने थे, और आप भी ऐसे निशान बना सकते हो, क्योंकि बाद में जब फिटिंग करना है उसी निशान के द्वारा आप फिट कर सकते हो। तो देखिए अब ये जो 3 स्क्रू है उसको मैं खोलूँगा यहाँ पे। तब तक आप मेरे चैनल को शेयर जरूर कर दीजिए, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। सब्सक्राइब नहीं कर, अगर मेरे यूट्यूब चैनल पे आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। तो चलिए हम यहाँ से जल्दी से उसको खोल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो भी लाइट है वो वायर है सब निकाल लिए। अब इसके क्या करने का, 3 स्क्रीनशॉट लेने का। तीनों तरफ से एक ले लिया, यहाँ पे ऊपर से ले लिया और ये तीसरा ले लिया। तो ये क्यों ले लिया मैंने, क्योंकि आपकी जो भी वायरिंग है वो आपको समझने में आसानी हो जाएगी। तो यहाँ पे पूरा वायर मैं यहाँ से खोल दूँगा, जो भी उसके पॉइंट है वो सब वायर यहाँ से मैं पूरे निकाल लूँगा। और ये थर्मास्टेट है वो भी निकालूँगा। तो यहाँ पे मैंने पूरी वायरिंग निकाल दी है। अब ये तीनों जो नट है उसको मैं यहाँ से खोलूँगा। अगर आपके पास 10 नंबर की चाबी है तो उससे पाने से भी खोल सकते हैं। अगर आपके पास प्लायर है या पेंचिस है तो इसी की सहायता से हम खोल सकते हैं। अगर यहाँ से निकल गया तो बहुत आसान है, अगर नहीं निकल गया तो आगे का स्टेप मैं आपको आगे बताऊँगा। तो फिलहाल मेरे इस वीडियो के साथ बने रहिए। तो देखिए यहाँ पे मैंने जो तीनों नट ढीले कर दिए और यहाँ पे मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे जैसे तीनों नट निकल गए तो उसको हम आसानी से ऊपर खींच सकते हैं और कॉइल देख सकते हैं क्या हुआ इसके अंदर क्या नहीं। तो देखते हैं। अब यहाँ पे मैंने तो निकाल लिए, तो ये नहीं निकल रहा है पेचकस के द्वारा। मैंने यहाँ पे स्क्रू ड्राइवर डाल दिया, तो बहुत टाइट है, ना जाने क्या हो गया। तो अब हमको ये यहाँ पे जो 6 नट है ऊपर के, इसको खोलना पड़ेगा। तो अगर आपके पास 10 नंबर की चाबी है तो हम उससे भी खोल सकते हैं। मेरे पास ड्रिल है तो मैं यहाँ पे जल्दी से ये जो स्क्रू लगे वाले नट बोल्ट है 6, वो मैं यहाँ पे खोल रहा हूँ। अगर आपके पास 10 नंबर की चाबी है, पाना है,
तो अब उससे भी आसानी से खोल सकते हैं। ड्रिल होना ऐसी कोई ज़रूरत बात नहीं है। तो देखिए यहाँ पे आसानी से निकल चुका है ये। तो देखिए यहाँ पे ये अटक चुका है, ये नहीं निकल रहा है। तो देखिए इसके अंदर क्या हाल हो चुका है उसका। इन्होंने 4 से 5 साल हो गए इसकी सर्विसिंग भी नहीं की और ना ही उसकी तरफ देखा है। ये देखिए इसके अंदर बहुत सारा डस्ट जमा हो चुका है, जो पानी का नमक होता है ना। ये देखिए कुछ इस तरह से ये टूट गया और फूट गया है ये कॉइल। ये देखिए नीचे से अटक रहा था। ये देखिए कुछ इस तरह से कॉइल होता है, ऐसा होता है तो अंदर चल जाता है। तो ये यहाँ पे देखिए कुछ ऐसा हो गया, तो ये नीचे से अटक रहा था, तो उसको मुझे को तोड़ के भी निकालना पड़ा। और देखिए अंदर देखिए इसके अंदर कितना क्षार इकट्ठा हो चुका है। ये देखिए आपको दिखाता हूँ, ये देखिए कम से कम 2 किलो के ऊपर ही है इसके अंदर, क्योंकि 5 साल हो चुके हैं उन्होंने इसको खोला भी नहीं था और ना ही उसको कुछ सर्विसिंग नहीं की थी। तो देखिए मैंने यहाँ पे बाहर निकाल लिया है, दिखाता हूँ। देखिए 2 किलो से आसपास से निकल चुका है, ज़्यादा ही निकल चुका है। तो उसको मैंने यहाँ पे पानी से वॉश कर दिया, यहाँ पे वॉश कर दूँगा। और ये देखिए इसको भी मैं अब निकालने की कोशिश करूँगा यहाँ पे, क्योंकि ये नहीं निकल रहा है। ईजी आसानी से ऊपर निकल जाता है, अगर ये कट गया होता तो ख़राब हो गया था। तो ये देखिए यहाँ पे फैल चुका है और ये मुड़ चुका है, इसलिए अब इसको काटना ही पड़ेगा। पेंचिस की सहायता से हम इसको मोड़ सकते हैं। तो देखिए अब यहाँ से नहीं निकल रहा है, दोनों हाथ से मैंने उसको काट दिया और निकल गया है। तो अब इसको मैंने देखिए वॉश कर दिया है, और जो टंकी है उसको भी सुखाने के लिए मैंने धूप में रख दिया है। ये देखिए इसको भी मैंने साफ़ कर दिया है। अब वैसा ही कॉइल लेके आना पड़ेगा मेरे को बाज़ार जाके दुकान से। तो देखिए यहाँ पे फट चुका है ये, इसकी वजह से पूरे बॉडी में करंट आ रहा था। तो चलिए अब मैं दुकान पे आ गया और उसी साइज़ का और उसी कंपनी का हम यहाँ पे लेंगे। तो देखिए यहाँ पे सब कुछ ओके टेस्ट कर दिया भैया ने। तो चलिए हम उसको लेके चलते हैं घर पे और उसको घर पे डाल देते हैं। जो हीटर हमने निकाला, बस ऐसा ही काम करने का, उसी साइज़ का लेके आने का। तो देखिए अब इसके अंदर मैं लगाने जा रहा हूँ इसको। तो देखिए इसका जो बॉडी निकल चुका है, ये पाइप वाला, बहुत आसान होता है उसके अंदर डालना। चलिए जैसे हमने निकाला था, देखिए बहुत आसान होता है, बस ऐसे इसके अंदर डाल दो। ये देखिए एक ही हाथ से देखिए चला जाता है इसके अंदर। तो अब चलिए इसको फिट कर देते, यहाँ पे तीनों नट लगा लेते, 1 2 3 यहाँ पे, और इसके अंदर भी फिट कर देते। तो ये तीनों नट मैंने लगा लिया, और ये जो 6 नट है वो भी मैं यहाँ पे लगाने जा रहा हूँ। तो देखिए अब यहाँ पे तीनों नट थोड़े थोड़े मैंने टाइट कर दिए। अब मशीन की सहायता से यहाँ पे मैं टाइट कर रहा हूँ अच्छी तरह से, ना कोई लीकेज होना चाहिए ना ही कुछ, क्योंकि अगर एक भी नट ढीला हो गया या टाइट नहीं हो गया तो इसमें से पानी टपकता रहता है। तो चलिए अब इसकी वायरिंग ही करेंगे। और यहाँ पे जो भी निशान है वो निशान की वजह से मैंने लगा लिया है, और थर्मास्टेट जैसे मैंने निकाले थे वैसे ही लगाऊंगा। और जो हमने फ़ोटो निकाल के रखी थी वायर की, उसी की सहायता से हम वायरिंग भी इसकी करेंगे। बहुत आसान होती है उसकी वायरिंग, एक बार अगर अपनी तस्वीर निकाल के रख दी। तो देखिए निशान के वजह से हम देखना पड़ता है और उसको फिट करना पड़ता है। तो देखिए यहाँ पे पूरा फिट हो चुका है। तो चलिए हम उसके ऊपर यहाँ पे लटका लेते हैं और उसकी हम यहाँ पे टेस्टिंग करेंगे कि वाकई अब काम करता है या शॉर्ट मारता है या नहीं। तो चलिए यहाँ पे उसको यहाँ पे रख देते हैं, उसको फिट कर देते हैं, और जो इसके पाइप जो है वो भी फिट कर देते हैं यहाँ पे मैं। तो देखिए यहाँ पे तो उसको फिट कर दिया मैंने, और इसके पाइप जो दोनों भी मैंने लगा लिए हैं, और पिन मैं यहाँ पे बाद में डाल दूँगा, क्योंकि अभी चलते हैं ऊपर। क्योंकि हमने सभी पानी के जो पाइप के टंकी के जो कॉक थे वो मैंने यहाँ पे सभी बंद कर दिए हैं, क्योंकि इनका जो घर है 3 मंजिल है, इसके ऊपर है पानी की टंकी। तो बार बार नीचे आना, बार बार ऊपर जाना नहीं है अच्छा लगता था, इसलिए मैंने 5 के 5 ही जो भी कॉक थे वो मैंने बंद कर दिए। देखिए यहाँ पे एक चालू कर दूँगा, अब यहाँ पे दूसरा, अब यहाँ पे तीसरा, और ये चौथा, और ये रह गया 5वां। तो देखिए 5 के 5 मैंने बंद कर दिया। तो चलिए चलते नीचे। तो मैं नीचे आ चुका हूँ। तो अब इसके अंदर के पानी निकालना पड़ेगा, इसके अंदर पानी भरना पड़ेगा।
तो यहाँ पे कर देते ऑन। तो थोड़ी थोड़ी हवा आ रही है। जैसे इसके अंदर पानी आ जाएगा तो पानी नल के नीचे आने लगेगा। तो फिलहाल अभी तक सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है। इसके अंदर पानी भर रहा है। शायद आपको आवाज़ उसकी नहीं आ रही होगी। तो देखते हैं यहाँ पे, हाँ थोड़ी सी हवा आ रही है, पानी इसके अंदर भर रहा है। तो बाजू वाले में देखते हैं, हाँ तो ये ठंडे पानी का है, तो ये ऑन हो चुका है। तो देखिए उसके अंदर से भी पानी आ चुका है। थोड़ा टाइम लगता है यहाँ पे 2 मिनट। तो देखिए आ चुका है। तो चलिए अब हम इसकी पिन जो होती है, जो टॉप पिन, इस बोर्ड के अंदर हम डाल देते हैं यहाँ पे। अच्छी तरह से डालने के बाद अब हम इसको कर देते हैं चालू यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे मैंने चालू कर दी है और यहाँ पे बत्ती जल चुकी है। तो आप देखेंगे यहाँ पे तो करंट कुछ भी नहीं आ रहा है। ये देखिए यहाँ पे कुछ भी करंट नहीं आ रहा है। पहले वाले को करंट आ रहा था, अभी यहाँ पे करंट नहीं आ रहा है। वो भी दिखाऊंगा मैं। ये देखिए पहले कैसे आ रहा था, ये देखिए, और अभी नहीं आ रहा है। तो अपना यहाँ पे काम जो है पूरा सक्सेस हो चुका है। और यहाँ पे कहीं पे भी करंट नहीं आएगी बॉडी को। तो देखिए पानी के अंदर भी कुछ भी नहीं महसूस हो रहा है और पानी गर्म आ चुका है। तो देखिए यहाँ पे हमारा पूरा काम हो चुका है, क्योंकि इसका कॉइल ही फट गया था, इसी वजह से बॉडी को करंट आ रहा है। तो करते हैं उसको बंद, और आप भी ऐसे ही अपने घर पे कर सकते हो। तो आज के लिए बस इतना ही।